बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। वीवर्स, आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ नज़ला ज़ुकाम के हवाले से एलोवेरा की रेमेडी। ये बनाना बहुत ही आसान है और ये हमारे नज़ला ज़ुकाम को बहुत ही फ़ायदा देती है। यहाँ पे मैंने एलोवेरा के कुछ पत्ते लिए हैं और उनकी जल वगैरह निकाल दिया, रिमूव कर दिया। अब इनको मैंने पानी में डाल दिया और पानी में डालने के बाद इसको 5 मिनट के लिए हमने अच्छी तरह से बॉयल कर लेना है, पका लेना है। इसके बाद 5 मिनट के बाद इसमें हम एक ऐसा ऑयल डालेंगे जिससे ना सिर्फ हमारा नज़ला ज़ुकाम को आराम मिलता है बल्कि हमारी जो छाती है वो भी साफ़ हो जाती है। ये वाला ऑयल है, ये मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाता है। मुख्तलिफ़ कलर में होता है, ग्रीन में भी, पर्पल में भी। इसके आपने 3 से 4 कतरे डाल लेने हैं 100 ml में और फिर इसकी स्टीम लेनी है। यहाँ पे ये देखें अच्छी तरह से एलोवेरा के जो पत्ते हैं ये पक चुके हैं। ये हमारा पानी बिल्कुल स्टीम लेने के लिए रेडी हो चुका है। और अब आपको मैं इसका तरीका बताती हूँ कि इसका हमने यूज़ कैसे करना है। यहाँ पे देखें मैंने ले लिया 100 ml पानी ले लिए, गर्म पानी लिया है जो मैंने एलोवेरा का पकाया वो वाला पानी। इसमें 3 से 4 ड्रॉप्स हैं वो ऑयल के इसमें डाल देने हैं। इसका नाम भी आपको साथ शो हो रहा है। और इसके बाद ऐसे हमने स्टीम लेनी है, सामने रख लेना है कोई भी बॉल या जो भी आपके पास जग वगैरह। उससे ना सिर्फ छींकों का से आराम मिलता है बल्कि जो हमारी खांसी है और इसके अलावा छाती, हमारी जो चेस्ट है वो भी साफ़ हो जाती है। आप भी लाजमी कीजिएगा और ये आपने दिन में 3 मरतबा करना है और ये 3 से 4 दिन आपने मसलसल ये वाली रेमेडी यूज़ करनी है। इंशाल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। और रोज़ाना जो आप गोलियां वगैरह खाते रहते हैं, टैबलेट खाते रहते हैं नज़ला ज़ुकाम के लिए, उससे भी छुटकारा आपको मिलेगा। उम्मीद है आज की ये मुफीद सी रेमेडी आपको बहुत ही पसंद आई होगी। मुझे फ़ीडबैक लाजमी दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो का आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपनी फैमिली फ्रेंड में। और मुझे दें इजाज़त, हाज़िर होंगी इससे बेहतर वीडियो के साथ। तब तक अपना, अपने माँ बाप का बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह ताला आप सबको दुनिया आखिरत की तमाम खुशियाँ अता फ़रमाए। अल्लाह ताला आप सबकी तमाम दीनी और दुनियावी मुश्किलात को आसान फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफ़िज़। और हमेशा की तरह मेरे साथ हम आवाज़ होकर बोलें, पाकिस्तान ज़िंदाबाद।